वैद्य करनाल की तरफ से आप सबको सुख शांति का आशीर्वाद। देखिए, हमारा मकसद यही है कि आप सदा आरोग्य रहें। आपके सवाल आते हैं, बहुत से शहरों से सवाल आते हैं। कोई सवाल जो ऐसा आता है जो सब तरफ से एकदम से आता है। एकदम से ही आज जो सवाल आया है वो खांसी के बारे में। पता नहीं क्या है, आजकल खांसी बहुत हो रही है, जिसको देखो उसी को खांसी हो रही है, बहुत दिक्कत हो रही है, बहुत तकलीफ हो रही है। तो अभी खांसी के बारे में मैं बता रहा हूँ, बात कर रहा हूँ, इसका प्रयोग करोगे तो बहुत जल्द ठीक हो जाओगे, खांसी होगी नहीं। सूखी खांसी होने पर छिलके सहित साबुत इलायची को आधा जलाकर उसका चूर्ण शक्कर के साथ खाने से आराम मिलता है। सामान्य रूप में अगर गला सूख रहा हो या बार बार खांसी आ रही हो तो इलायची को जो है चबाएं। इससे गला सूखना बंद हो जाएगा, साथ ही खांसी भी बंद हो जाएगी। इसके अलावा क्या करना है, अगर खांसी के साथ कफ भी आ रहा हो, इसकी ये मैं बताऊं आपको, इससे पहले बता देता हूं कि मेरे साथ बात करने के लिए सुबह 10 से शाम 6 का टाइम है। टाइम का ज़रूर ध्यान रखें और मेरे चैनल वैद्य जी करनाल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें ताकि किसी ज़रूरतमंद का फ़ायदा हो सके। धन्यवाद। देखिए, अभी जो मैं आगे बताने जा रहा हूँ इसको ध्यान से दो। अगर खांसी के साथ कफ भी आ रही हो तो इलायची के दानों का चूर्ण बनाएं और फिर इसे शहद के साथ दिन में 3-4 बार 5 बार, जितनी बार ज़्यादा चाटोगे उतना ज़्यादा आराम मिलेगा। हर घंटे घंटे 2-2 घंटे में चाटते रहोगे दिन में तो 1 दिन में 2 दिन में खांसी से आराम मिल जाएगा। धन्यवाद आज का वीडियो देखने के लिए।